एक बार एक चिड़िया अपने छोटे बच्चों के साथ पेड़ पर बने घोंसले में रहती थी। अचानक तेज आंधी आई और पूरा पेड़ हिलने लगा। बच्चे डरकर बोले, माँ, अब हमारा घर टूट जाएगा। चिड़िया ने मुस्कुराकर कहा, डरो मत, अगर घर टूट भी गया तो हम नया बना लेंगे। असली ताकत हमारे पंख और हमारी मेहनत है। थोड़ी देर बाद आंधी थम गई और सचमुच उनका घोंसला गिर गया। लेकिन अगले ही दिन चिड़िया ने अपने बच्चों के साथ मिलकर नया घोंसला बना लिया। सीख, हिम्मत और मेहनत से हर मुश्किल आसान हो जाती है।